हिंदी कविता के यशस्वी रचनाकारों को अपनी संगीतमय भावांजलि अर्पित करने के लिए आइए सुनते हैं केंद्रीय हिंदी संस्थान द्वारा प्रस्तुत कार्यक्रम हिंदी सुरभि। हिंदी सुरभि, हिंदी सुरभि। ओ आहुत, ओ प्रत्यक्ष, ओ स्वयं प्रतिष्ठित, सुनो संकल्प मेरा। मैंने छुआ और मैं छुआ गया हूं, मैंने चूमा और मैं चूमा गया हूं। ये है अज्ञेय। अज्ञेय को समझे बिना 20वीं शताब्दी के हिंदी साहित्य के बुनियादी मर्म, उसके आत्मसंघर्ष, उसकी जातीय जीवन दृष्टि, उसके आधुनिक पुनराविष्कार को जांचा परखा नहीं जा सकता। हिंदी के वैचारिक, सृजनात्मक और आध्यात्मिक भूगोल पर गहरी और अमिट छाप है अज्ञेय की। भारतीय साहित्य की स्थिति और नियति का निर्धारण करने वालों में सबसे ऊपर है अज्ञेय। मितभाषी अज्ञेय की कलम बोल उठती है, मैं जगत को प्यार करके लौट आया, सिर झुकाए चल रहा था, जान अपने को अकेला, थक गए थे प्राण, बोझल हो गया जक्का झमेला, राह में जाने कहां कटसा गिरा कब जाल कोई, राह में जाने कहां कटसा गिरा कब जाल कोई, चुंबनों की छाप से ये पुलक मेरा गात आया, मैं जगत को प्यार करके लौट आया, मैं जगत को प्यार करके लौट आया। ओ सखे बोलो कहां से तुम हुए थे साथ मेरे, किस समय तुमने गए थे इस निविट में हाथ मेरे, किंतु ओ दाता विनोदी ये तुम्हारी देन कैसी, छोड़ने भव को चला था लौट घर परणीत आया, मैं जगत को प्यार करके लौट आया, मैं जगत को प्यार करके लौट आया। प्यार का मैं था भिखारी, प्यार ही धन था तुम्हारा, प्यार का मैं था भिखारी, प्यार ही धन था तुम्हारा, मुझ मलिन को बीच पथ में अंक ले तुमने दुलारा, ये तुम्हारा स्पर्श यह संजीवनी मैं पा गया हूं, असह प्राणोन्मेष से व्याकुल हुई ये जीर्ण काया, मैं जगत को प्यार करके लौट आया, मैं जगत को प्यार करके लौट आया। ओठ सूखे थे तभी था घुमड़ता अवसाद मन में, ओठ सूखे थे तभी था घुमड़ता अवसाद मन में, पर तुम्हारे परस ने प्रिय भर दिया आह्लाद मन में, टिमटिमाने में धुआं जो दीप मेरा दे रहा था, उमड़ उसके त्रिशित उर में इसने पारावार आया, मैं जगत को प्यार करके लौट आया, मैं जगत को प्यार करके लौट आया। असीम शांत मन कवि लौटता है फिर एक बार, अपने राष्ट्र और देश का चेहरा पहचानने के लिए वो आईना ढूंढता है। सबेरे आए बामहन जो जैसे ही जागे की नहाए, नहाते ही भूख से कुन मुनाए, भूख लगते ही सबको देने लगे दान और श्रद्धा का उपदेश, जो अघा कर खाकर घर आकर या लाए जाकर चैन से लेंगे डकार, नहीं जो डकार भी नहीं लेंगे। वामन ने तीन डग में त्रिलोक नाप लिया था, ऊंचे पूरे बामन की एक ही डकार से मच गया कहीं ब्रह्मांड में हाहाकार। दोपहरे आए जाट जिनके मचलते ही खुदा को ले जावे चोर,
क्या इसी तरह राज्य में निपटी है धर्म निरपेक्षता? बाकी रहे हम सीना जोर। से पहर पधारे कायस्थ, राज्य की काया में बरसों से बसे हुए, हर मामला फंसाने के काम में बेतरह फंसे हुए कायथ। कायथ जो भला तो किसी का करेंगे कैसे, पर बुरा नहीं करेंगे इसके मिलेंगे कितने पैसे। सांझ में आए बनिए और अहीर, कोई अंटी में खूंसते नावा काटते हुए खींचे, कोई लाठी में चुपड़ते तेल, कोई हांकते भैंस, कोई आंकते भैंस वाले का मोल, कोई जो खुलकर दूध में पानी मिलाता क्योंकि डीपो वाले को मस्का लगाता है, कोई जिसे छाती पर मूंग दलना भाता है, कोई जिसे सिर्फ खून पीना आता है। अपने अपने काम का अपना अपना तरीका होता है। राज में रहने, समाज में जीने, राजनीति में जमने का एक सलीका होता है। मौलाना रोजे से थे, आए नहीं, सरदार जी तैश में थे, किसी ने मनाए नहीं। मसीही आए तो पर करेंगे क्या, जब हिंदी ही कोई पढ़ाए नहीं। रात में भी कोई आए घुप अंधेरे में, कौन ये बता नहीं गए, पूछने पर कुछ लजा या सकपका गए, पूछने पर कुछ लजा या सकपका गए, मानो जान लूंगा तो ना जाने क्या ठान लूंगा, मानो जान लूंगा तो ना जाने क्या ठान लूंगा, उन्हें कुछ भी मान लूंगा, चोर दुश्मन आवारे बंजारे घसियारे, संक्षेप में खुले में मुंह ना दिखा सकने वाले बेचारे, सहमे हुए सब कि उनकी जान लूं ना लूं, इंसानियत जरूर नकार दूंगा। यूं सब आ गए, मेला जुट गया, यही मैं नहीं जान पाया कि इस पचमेल भीड़ में वो एक समाज कहां छूट गया, और जिसमें पहचानना था देश का चेहरा वो आईना कहां लुट गया। जाट रे जाट तेरे सिर पर खाट पड़ जा तंत्र की, खैर ये बोझा तो जैसे तैसे ढो लिया जाएगा, कभी खाट ऊपर तो कभी जाट ऊपर, कभी खाट ऊपर तो कभी जाट ऊपर, यूं बोझा न मान उसे बेचने से पहले उस पर थोड़ा सो लिया जाएगा। बाद में तो घोड़ा बेचकर सोते हैं, पर वो नसीबा इस जन नाम गधे को मिला कब। देश रे देश तेरे सिर पर कोहलू, इसका भार तू कैसे ढोएगा, जिसे पेरेंगे जाट बामन बनिया तेली खत्री, मौलवी कायत मसीही जाटव सरदार भूमिहार अहीर, और वे सारे घेरे के बाहर के बेचारे, जो नहीं पहचानते अपनी तकदीर, तू किस किस को रोएगा, कब बनेगा तो राष्ट्र, कब तू अपनी नियति को पकड़ पाकर तकिया लगाकर सोएगा। कवि बावरा अहेरी के आखेट पर भी अपनी नजर फैलाए रहते हैं, जिसमें आ जाते हैं चिड़िया, बड़े बड़े पंखी, ओते जहाज, मंदिर के शिखर, तार घर की मोटी काया, मोटर का धुआं, कचरा जलाने वाली उद्दंड चिमनी आदि। भोर का बावरा अहेरी पहले बिछाता है आलोक की लाल लाल कन्या, पर जब खींचता है जाल को बांध लेता है सभी को साथ, छोटी छोटी चिड़िया मंझोले परेवे, बड़े बड़े पंखी डैनों वाले डील वाले डॉल के बेडॉल
उड़ते जहाज, कलश तिसूल वाले मंदिर शिखर से ले तार घर की नाटी मोटी चिपटी गोल धुरसों वाली उपयोग सुंदरी, बेपनाह काया को कोधूली की धूल को मोटरों के धुएं को भी, पार्क के किनारे पुष्पी ताग्र कर्णिकार की आलोक खची तन्वी रूपरेखा को, और दूर कचरा जलाने वाली कल की उदंड चिमनियों को, जो धुआं यूं उगलती हैं मानो उसी मात्र से अहेरी को हरा देंगी। बावरे अहेरी रे, कुछ भी अवध्य नहीं तुझे, सब आखेट है। एक बस मेरे मन विवर में दुबकी कलौंस को दुबकी ही छोड़कर क्या तू चला जाएगा? ले, मैं खोल देता हूं कपाट सारे, मेरे इस खंडर की शिरा शिरा छेद दे आलोक की अनी से अपनी, गढ़ सारा डाह कर डूह भर कर दे, विफल दिनों की तू कलौंस पर मांझ जा, मेरी आंखें आंज जा, कि तुझे देखूं देखूं हर मन में कृतज्ञता उमड़ आए, पहनू सिरोपे से ये कनक तार तेरे, बावरे अहेरी रे, बावरे अहेरी रे। कवि भोर उठते ही सबसे उधार मांगने लगते हैं, गरमाई मिठास हरियाली उल्लास। सवेरे उठा तो धूप खिलकर छा गई थी और एक चिड़िया अभी अभी गा गई थी। मैंने धूप से कहा, मुझे थोड़ी गरमाई दोगी उधार? चिड़िया से कहा, थोड़ी मिठास उधार दोगी? मैंने घास की पत्ती से पूछा, तनिक हरियाली दोगी? तिनके की नौक भर शंख पुष्पी से पूछा, उजास दोगी किरण की ओख भर? मैंने हवा से मांगा थोड़ा खुलापन, बस एक प्रश्वास लहर से एक रोम की सिहरन भर उल्लास। मैंने आकाश से मांगी आंख की झपकी भर असीमता उधार, सबसे उधार मांगा सबने दिया, यों मैं जिया और जीता हूं, क्योंकि यही सब तो है जीवन, गरमाई मिठास हरियाली उजाला गंधवाही मुक्त खुलापन लोच उल्लास लहरिल प्रवाह और बोध भव्य निर्व्यास निस्सीम का, ये सब उधार पाए हुए द्रव्य। रात के अकेले अंधकार में सपने से जागा जिसमें एक अनदेखे अरूप ने पुकार कर मुझसे पूछा था, क्यों जी तुम्हारे इस जीवन के इतने विविध अनुभव हैं, इतने तुम धनी हो, तो मुझे थोड़ा प्यार दोगे उधार, जिसे मैं 100 गुने सूद के साथ लौटाऊंगा और वह भी 100-100 बार गिन के जब जब मैं आऊंगा। मैंने कहा, प्यार उधार? स्वर अचकचाया था क्योंकि मेरे अनुभव से परे था ऐसा व्यवहार। उस अनदेखे अरूप ने कहा, हाँ, क्योंकि ये ही सब चीजें तो प्यार हैं, यह अकेलापन यह अकुलाहट यह असमंजस अचकचाहट आर्त अन अनुभव यह खोज यह द्वैत यह असहाय वृह व्यथा यह अंधकार में जाग कर सहसा पहचानना कि जो मेरा है वही ममेतर है, यह सब तुम्हारे पास है, जो थोड़ा मुझे दे दो उधार, इस एक बार मुझे चरम आवश्यकता है। उसने यह कहा, पर रात के घुप अंधेरे में मैं सहमा हुआ चुप रहा, अभी तक मौन हूँ। अनदेखे अरूप को उधार देते मैं डरता हूँ, क्या जाने यह याचक कौन है। जब कवि की आत्मा प्रकृति से जुड़ जाती है तो उनमें शांति फैल जाती है। कवि मन शांति या फिर शांति की भ्रांति इस विचार में उलझता चला जाता है। कितनी शांति समाहित क्यों नहीं होती यहां भी मेरे हृदय की क्रांति,
क्यों नहीं अंतर गुहा का अशृंखल दुर्भाद्यवासी अथिर यायावर अचिर में चिर प्रवासी नहीं रुकता चाह कर स्वीकार कर विश्रांति मान कर भी सभी इप्सा सभी कांक्षा जगत की उपलब्धियां सब हैं लुभानी भ्रांति तुम्हें मैंने आह संख्यातीत रूपों में किया है याद सदा प्राणों में कहीं सुनता रहा हूं तुम्हारा संवाद बिना पूछे सिद्धि कब इस इष्ट से होगा कहां साक्षात कौन सी वो प्रात जिसमें खिल उठेगी क्लिन सोनी शिशिर भींगी रात चला हूं मैं मुझे संबल दे रहा केवल बोध पग पग आ रहा है पास रहा आतप सा यही विश्वास स्नेह से मृदुधाम से गतिमान रखता निविड़ मेरे सांस और उसास आह संख्यातीत रूपों में तुम्हें मैंने किया है याद किंतु सहसा हरहराते ज्वार सा बढ़ एक हाहाकार प्राण को झकझोर कर दुर्वार लील लेता रहा है मेरे अकिंचन कर्म श्रम व्यापार झेल ले अनुभूति के संचित कनक का जो इकट्ठा भार ऐसा कहां है अस्तित्व की इस जीर्ण चादर के एकहरी बाट के ये तार गूंजती ही रही है दुर्दांत एक पुकार कहां है वह लक्ष्य श्रम का विजय जीवन की तुम्हारा प्रतिश्रुत वह प्यार हर हराते ज्वार सा बढ़ सदा आया एक हाहाकार अहम अंतर गुहावासी स्वरति क्या मैं चिन्हता कोई न दूजी राह जानता क्या नहीं निज में बद्ध होकर है नहीं निर्वाह क्षुद्र नलकी में समाता है कहीं बेताह मुक्त जीवन की सक्रिय अभिव्यंजना का तेज दीप्त प्रवाह जानता हूं नहीं सकुचा हूं कभी समवाय को देने स्वयं का दान विश्व जन की अर्चना में नहीं बाधक था कभी इस व्यष्टि का अभिमान कांति अणु की है सदा गुरु पुंज का सम्मान बना हूं करता इसी से कहूं मेरी चाह मेरा दाह मेरा खेद और उछाह मुझ सरीखी अगिन लीकों से मुझे ये सर्वदा है ध्यान नहीं पक्की सुगम और प्रशस्त बनती है युगों की राह तुम जिसे मैंने किया है याद जिससे बंधी मेरी प्रीत कौन तुम अज्ञात वैकुल शील मेरे मीत कर्म की बाधा नहीं तुम नहीं प्रवृत्ति से उपराम
कब तुम्हारे हित थमा संघर्ष मेरा, रुका मेरा काम। तुम्हें धारे हृदय में मैं खुले हाथों सदा दूंगा बाहे का जो दे, नहीं गिरने तक कहूंगा तनिक ठहरूं क्योंकि मेरा चुक गया पाथ है। तुम हृदय के भेद मेरे अंतरंग सखा सहेली हो, खगों से उड़ रहे जीवन क्षणों के तुम पटु बहेली हो, नियम भूतों के सनातन स्फुरण की लीला नवेली हो। किंतु जो भी हो निजी तुम प्रश्न मेरे प्रेय प्रत्यय भिज्ञे, मेरा कर्म मेरी दीप्ति उद्भव निधन मेरी मुक्ति तुम मेरी पहेली हो। तुम जिसे मैंने किया है याद, जिससे बंधी मेरी प्रीत, लुभानी है प्रांत तुम हृदय के भेद मेरे अंतरंग सखा सहेली हो, खगों से उड़ रहे जीवन क्षणों के तुम पटु पहेली हो, नियम भूतों के सनातन स्फुरण की लीला नवेली हो। किंतु जो भी हो निजे तुम प्रश्न मेरे प्रेय प्रत्यभिज्ञे, मेरा कर्म मेरी दीप्ति उद्भव निधन मेरी मुक्ति तुम मेरी पहेली हो। तुम जिसे मैंने किया है याद, जिससे बंधी मेरी प्रीत, लुभानी है भ्रांति कितनी शांति कितनी शांति। एक बार फिर कभी लौट पड़ते हैं सागर मुद्रा से गुफ्तगू करने। लहर पर लहर पर लहर पर लहर, सागर क्या तुम जानते हो कि तुम क्या कहना चाहते हो? टकराहट टकराहट टकराहट, पर तुमसे नहीं टकराते, कुछ ही तुमसे टकराता है और टूट जाता है जिसे तुमने नहीं तोड़ा। सागर पर पक्षी ऊपर ही ऊपर उड़ जाते हैं, सागर पर मछलियां नीचे ही नीचे तैरती हैं, नावें जहाज पर वो सतह को ही चीरते हुए चले जाते हैं, वो भी घाट से घाट तक। सागर देश और देश और देश लहराता देश, काल और काल और काल उमड़ता काल। कहां है तुम्हारी पहचान सागर कहां? जहां धरा और आकाश मिलते हैं, जहां देश और काल, जहां सागर तल की मछली छटपटाकर उछलकर वायु मांगती है, जहां आकाश का पक्षी सनसनाता गिरकर नीर को चीरता है, जहां नौका पतवार खोकर पलटकर तल की ओर डूबने लगती है, वहां तब देश और काल और अस्थि के उस त्रितय सन्निपात की धार पर तुम्हारी पहचान कौंधती है और लय हो जाती है कि तुम प्राण हो, कि तुम अन्न हो, कि तुम मृत्यु हो, कि तुम होते हो तो खो जाते हो, क्योंकि हम खोते हैं तो होते हैं। लहर पर लहर पर लहर पर लहर, सागर तुम कुछ कहना नहीं चाहते, सागर तुम कुछ कहना नहीं चाहते,
तुम होना चाहते हो। हर लहर टकराई और टूट गई, लहर पर लहर अंत नहीं, अंत नहीं, अंत नहीं। चट्टान सहती रही, रहती रही। फिर डही तो निशेष, निशेष, निशेष। लहर पर लहर कहां है वो संगीत, कहां है वो संगीत जिसके लिए प्रजापति की वीणा कांपी, वो अमृत जिसके लिए सुरों असुरों ने तुझे मथा। चुक गई क्या पुराण की रूप कथा, तू क्या सदा से केवल भाप से जमता हुआ जल का कोश रहा, तू क्या अग्नि की, रत्नों की, सुखों की, प्रकाश के रहस्यों की खनी, देवत्व की योनि, कभी ना था, ना था। लहर पर लहर पर लहर पर लहर। रात होगी जब तूफान तुझे मथेगा, जब ऊपर और नीचे, ठोस और तरल और वायव, आग और पानी, बनने और मिटने की भेद लय हो जाएंगे, तो क्या हुआ, वही तो अस्ति। तूफान ने तुझे भी मथा है और वो लय मैंने भी पहचानी है, छोटी ही है पर सागर मेरी भी एक कहानी है। सागर को प्रेम करना मरण की प्रच्छन्न कामना है, तो क्या मरण अनिवार्य है। प्रेम स्वच्छंद वरण है, प्रच्छन्न ही सही, सागर मुझे कोई लज्जा नहीं, ना अपने रहस्य की, ना अपनी स्वच्छंदता की। आ तू दोनों को साझा कर, लहर पर लहर पर लहर पर लहर। कवि को कई तरह के सत्य खड़े, झड़े, सड़े मिलते हैं, तो कुछ सफेद पोश खानाबदोश से मिल जाते हैं। खोज में जब निकल ही आया, सत्य तो बहुत मिले, कुछ नए कुछ पुराने मिले, कुछ अपने कुछ वीराने मिले, कुछ दिखावे कुछ बहाने मिले, कुछ अकड़ू कुछ मुंह चुराने मिले, कुछ घुटे मंजे सफेद पोश मिले, कुछ दई मारे खाना बदोश मिले, कुछ ने लुभाया कुछ ने डराया, कुछ ने परचाया कुछ ने भरमाया। सत्य तो बहुत मिले, खोज में जब निकल ही आया, कुछ पड़े मिले कुछ खड़े मिले, कुछ झड़े मिले कुछ सड़े मिले, कुछ निखरे कुछ बिखरे, कुछ धुंधले कुछ सुथरे, सब सत्य रहे कहे अन कहे। खोज में जब निकल ही आया, सत्य तो बहुत मिले, पर तुम नभ के तुम कि गुहा गहर के तुम, मोम के तुम पत्थर के तुम किसी देवता से नहीं निकले, तुम मेरे साथ मेरे ही आंसू में गले, मेरे ही रक्त पर पले, अनुभव के दाह पर क्षण क्षण उकसती मेरी अश्मित चिता पर, तुम मेरे ही साथ चले, तुम्हें तो भस्म हो, मैंने फिर अपने भभूत में पाया, अंग रमाया तभी तो पाया। खोज में जब निकल ही आया, सत्य तो बहुत मिले,
एक ही पाया। फिर उनमें उमड़ पड़ती है इतिहास में बंदर कहलाने वाले पुल निर्माता की याद। जो पुल बनाएंगे वे अनिवार्यतः पीछे रह जाएंगे, जो पुल बनाएंगे वे अनिवार्यतः पीछे रह जाएंगे। सेनाएं हो जाएंगी पार, मारे जाएंगे रावण, जयी होंगे राम। जो निर्माता रहे इतिहास में वो बंदर कहलाएंगे। जो निर्माता रहे इतिहास में वो बंदर कहलाएंगे। बहुरंगमयी लय में गाते हुए बहते हुए निर्झर के करीब ऊषा बेला में हारिल को कभी तिनका लेकर उड़ जाने का आग्रह करते हैं तो कभी उसे कर्मवीर का पाठ पढ़ाते हैं। उड़ चल हारिल, लिए हाथ में यही अकेला ओछा तिनका। ऊषा जाग उठी प्राची में, कैसी बाट भरोसा किनका। ऊपर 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 बढ़ा चीरता चल दिंगमंडल, अनथक पंखों की चोटों से नभ में एक मचा दे हलचल। तिनका तिनका तेरे हाथों में है अमर एक रचना का साधन। तिनका तेरे पंजे में है विधना के प्राणों का स्पंदन। कांपना यद्यपि दसों दिशा में तुझे शून्य नभ घेर रहा है, कांपना यद्यपि दसों दिशा में तुझे शून्य नभ घेर रहा है। रुकना यद्यपि उपहास जगत का तुझको पथ से हेर रहा है। तू मिट्टी था किंतु आज मिट्टी को तूने बांध लिया है। तू था सृष्टि किंतु सृष्टा का गुर तूने पहचान लिया है। मिट्टी निश्चय है यथार्थ, पर क्या जीवन केवल मिट्टी है। मिट्टी निश्चय है यथार्थ, पर क्या जीवन केवल मिट्टी है। तू मिट्टी, पर मिट्टी से उठने की इच्छा किसने दी है। मिट्टी से जो छीन लिया है वो तज देना धर्म नहीं है। जीवन साधन की अवहेला कर्म वीर का कर्म नहीं है। तिनका पथ की धूल स्वयं तू है अनंत की पावन धूली, किंतु आज तूने नभपथ में क्षण में बद्ध अमरता छूली। किंतु आज तूने नभपथ में क्षण में बद्ध अमरता छूली। अंतहीन सागर के तट पर खड़े होकर उसकी अथाह गहराई को मछली की तड़प से आंकने की निश्चल कोशिश कर लेते हैं और सोच बैठते हैं कि अंतहीन अज्ञेय सागर हमको टेर रहा है। जब जब सागर में मछली तड़पी तब तब हमने उसकी गहराई को जाना। जब जब उल्का गिरा टूट कर गिरा कहाँ, हमने सुने को अंतहीन पहचाना। जो है वह है रहस्य अज्ञेय, यही है ही है अपने आप। जो होता है उसका होना ही, जिसे जानना हम कहते उसकी मर्यादा माप। जो है वह अंतहीन, घेरे है उसको जिसमें। जो होता है जिसमें ज्ञान हमारा, अर्थ टाहता पाता बल खाता टटोलता बढ़ता है होता है। अर्थ हमारा जितना है सागर में नहीं, हमारी मछली में है। सभी दिशा में सागर जिसको घेर रहा है, हम उसे नहीं वह हमको टेर रहा है। स्नेहमयी दीप को अकेला देखकर कवि मन कहता है, इस मदमाती दीप को भी पंक्ति में लगाने का आग्रह है। दीपों की शोभा पंक्ति में और आकर्षित करती है। ये दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी
पंक्ति को दे दो। यह जन है गाता गीत जिन्हें फिर और कौन गाएगा। पंडुब्बा ये मोती सच्चे फिर कौन कृति लाएगा। यह समिधा ऐसी आग हठीला बिरला सुलगाएगा। यह अद्वितीय यह मेरा यह मैं स्वयं विसर्जित। यह दीप अकेला स्नेह भरा है गर्व भरा मदमाता। पर इसको भी पंक्ति को दे दो। यह मधु है स्वयं काल की मोना का युग संचय। यह गोरस जीवन कामधेनु का अमृत पूत पय। यह अंकुर फोड़ धरा को रवि को तकता निर्भय। यह प्रकृत स्वयंभू ब्रह्म अयुत इसको भी शक्ति को दे दो। यह दीप अकेला स्नेह भरा है गर्व भरा मदमाता। पर इसको भी पंक्ति को दे दो। यह वह विश्वास नहीं जो अपनी लघुता में भी कांपा। वह पीड़ा जिसकी गहराई को स्वयं उसी ने नापा। कुत्सा अपमान अवज्ञा के धुंधलाते कड़वे तम में यह सदा द्रवित चिर जागरूक अनुरक्त नेत्र उल्लंब बाहु यह चिर अखंड अपनापा। जिज्ञासु प्रबुद्ध सदा श्रद्धामय इसको भक्ति को दे दो। यह दीप अकेला स्नेह भरा है गर्व भरा मदमाता। पर इसको भी पंक्ति को दे दो। पर इसको भी पंक्ति को दे दो। लहराते सागर के सम्मुख कवि के अंतस्थल में चिर निद्रा से उनका दाता जाग उठता है। मतियाया सागर लहराया तरंग की पंख युक्त वीणा पर पवन ने भर उमंग से गाया। फेन झालरदार मखमली चादर पर मचलती किरण अप्सराएं भारहीन पैरों से थिरकी। जल पर आलते की छाप छोड़ पल पल बदलती दूर धुंधला किनारा झूम झूम माया। डगमगाया किया मेरे भीतर जागा दाता बोला लो ये सागर मैंने तुम्हें दिया। हरियाली बिच गई तराई पर घाटी की पगडंडी लजाई और ओट हुई पर चंचला रह ना सकी। फिर उचकी और झांक गई छरहरे पेड़ की नई रंगीली फुनगी। आकाश के भाल पर जय तिलक आंक गई गेहूं की हरी बालियों में से कभी राई की उजली कभी सरसों की पीली फूल ज्योत्सना दिप गई। कभी लाली पोस्त की सहसा चौंका गई कभी लघु नीलिमा तीसी की चमकी और छिप गई। मेरे भीतर जागा दाता और मैंने फिर नीरव संकल्प किया लो ये हरी भरी धरती ये सवस्सा कामधेनु मैंने तुम्हें दी। आकाश भी तुम्हें दिया ये बौर ये अंकुर ये रंग ये फूल ये कोपलें ये दूधिया कनी से भरी बालियां ये मैंने तुम्हें दी। आंकी बांकी रेखा ये मेड़ों पर झाग छौने ये किलोलते ये तलैया गलियारा ये
सारसों के जोड़े मौन खड़े पर तोलते, ये रूप केवल मैंने देखा, ये रूप केवल मैंने देखा, ये अनुभव अद्वितीय जो केवल मैंने जिया, सब तुम्हें दिया। एक स्मृति से मन पूत हो आया, एक श्रद्धा से आहूत प्राणों ने गाया, एक प्यार का ज्वार दुर्दिवार बढ़ाया। मैं डूबा नहीं, उमड़ा उतराया, फिर भीतर दाता खिल आया, हंसा हंसकर तुम्हें बुलाया। लो ये स्मृति, ये श्रद्धा, ये हंसी, ये आहूत स्पर्श पूत भाव, ये मैं, ये तुम, ये खिलना, ये ज्वार, ये प्लवन, ये प्यार, ये अडूब उमड़ना, सब तुम्हें दिया, सब तुम्हें दिया। वो पूछ बैठते हैं उसका परिचय, तुम ही हो क्या बंधु वो जो मेरे भीतर हमेशा जागता है। कभी वो हारिल आत्मा हो जाता है तो कभी कवि आत्मा हारिल। तुम ही हो क्या बंधु वो जो हृदय में मेरे चिरंतन जागता है। कांप क्यों सहसा गया मेरा सतत विद्रोह का स्वर, स्तब्ध अंतःकरण में रुक गया व्याकुल शब्द निर्झर। तुम ही हो क्या गान जो अभिव्यंजना मुझ में अनुक्षण मांगता है। तुम ही हो क्या बंधु वो जो हृदय में मेरे चिरंतन जागता है। खुल गया आक्षितिज नीलाकाश मेरी चेतना का, छा गई सम्मोहनी सी झिलमिलाती मुग्धरा का। तुम ही हो क्या प्लवन वह आलोक का जो सकल सीमा लांघता है। तुम ही हो क्या बंधु वो जो हृदय में मेरे चिरंतन जागता है। कहीं भीतर झर चले सब छद्म युग युग की अपरिचिति के, कहीं भीतर झर चले सब छद्म युग युग की अपरिचिति के, एक नूतन समन्वय में घुले सब आकार संस्कृति के। तुम्हारा ही रूप धुंधला क्या सदा मानस मुकुर में भासता है। तुम्हारा ही रूप धुंधला क्या सदा मानस मुकुर में भासता है। तुम ही हो क्या बंधु वह जो हृदय में मेरे चिरंतन जागता है। तुम ही हो क्या बंधु। एक बार फिर नदी की बांध पर सरकती हुई छाया अज्ञेय साहब को मोहित करती है। नदी की बांक पर छाया सरकती है, कहीं भीतर पुरानी भीत धीरज की दहकती है। कहीं फिर वध्य होता हो दर्द से कोई, नहीं है ओट जीवन को, व्यर्थ है यूं बांधना मन को। पुरानी लेखनी जो आंकती है आंक जाने दो, कहीं सूने पपेटों को अंधेरे विवर में चुप झांक जाने दो। पढ़ी जाती नहीं लिपि दर्द ही फिर उमड़ता है, अंधेरे में बाढ़ लेती मुझे घेरे में। दिया तुमको गया मेरी ही इयत्ता से, बनी ओ घनी छाया दर्द फिर मुझको अकेला यहाँ लाया। नदी की बांक पर छाया। अपने सभ्य भारत के नागरिकों को युगों से संजोए हुए स्वप्न को एक नई आलोक मंजुषा समर्पित करते हैं और कहते हैं, आज हम अपने युगों के स्वप्न को ये नई आलोक मंजुषा समर्पित कर रहे हैं। सुनो हे नागरिक, अभिनव सभ्य भारत के नए जनराज्य के, सुनो, ये मंजुषा तुम्हारी है।
पला है आलोक चिर दिन, ये तुम्हारे स्नेह से, तुम्हारे ही रक्त से, तुम ही दाता हो, तुम ही होता, तुम ही यजमान हो, ये तुम्हारा पर्व है। भूमि सुत, इस पूर्ण भू की प्रजा, सृष्टा तुम ही हो इस नए रूपाकार के। इस पूर्ण भू की प्रजा, सृष्टा तुम ही हो इस नए रूपाकार के। तुम ही से उद्भूत होकर बल तुम्हारा, साधना का तेज, तप की दीप्ति तुमको नया गौरव दे रही है। ये तुम्हारे कर्म का ही प्रस्फुटन है। नागरिक जय, प्रजाजन जय, राष्ट्र के सच्चे विधायक जय। साधना रुकती नहीं, आलोक जैसे नहीं बंधता। ये सुघर मंजूष भी झर गिरा, सुंदर फूल है पथकूल का। ये सुघर मंजूष भी झर गिरा, सुंदर फूल है पथकूल का। मांग पथ की इसी से चुकती नहीं। फिर भी बीन लो ये फूल, स्मरण कर लो इसी पथ पर गिरे सेनानी जई को। बढ़ चलो फिर शोध में अपने उसी धुंधले युगों के स्वप्न की, जिसे हम आलोक मंजुषा समर्पित कर रहे हैं। आज हम अपने युगों के स्वप्न को ये नई आलोक मंजुषा समर्पित कर रहे हैं। अब कवि नदी के द्वीप पर पहुंचते हैं। यहां द्वीप की बातों को सुनते हैं। द्वीप अपनी स्थिति बयान करता है। अंत में मां से ही विनम्र आग्रह करता है कि नए आकार को भी संस्कार तुम्ही देना। हम नदी के द्वीप हैं। हम नहीं कहते कि हमको छोड़कर स्रोतस्विनी बह जाए। वो हमें आकार देती है। हमारे कोण, गलियां, अंतरीप, उभार, सैकत कूल, सब गोलाइयां उसकी गड़ी हैं। माँ है वो, है इसी से हम बने हैं। किंतु हम हैं द्वीप, हम धारा नहीं हैं। स्थिर समर्पण है हमारा। हम सदा से द्वीप हैं स्रोतस्विनी के। किंतु हम बहते नहीं हैं, क्योंकि बहना रेत होना है। हम बहेंगे तो रहेंगे ही नहीं। पैर उखड़ेंगे, प्लवन होगा, ढहेंगे, सहेंगे, बह जाएंगे। और फिर हम चूर्ण होकर भी कभी क्या धार बन सकते? रेत बनकर हम सलिल को तनिक गंदला ही करेंगे, अनुपयोगी ही बनाएंगे। द्वीप हैं हम, ये नहीं है शाप, ये अपनी नियति है। हम नदी के पुत्र हैं, बैठे नदी के क्रोड में। वो बृहद भूखंड से हमको मिलाती है, और वो भूखंड अपना पितर है। नदी तुम बहती चलो, भूखंड से जो दाए हमको मिला है, मिलता रहा है। मांजती संस्कार देती चलो। यदि ऐसा कभी हो तुम्हारे आह्लाद से या दूसरों के किसी स्वैराचार से, अतिचार से, तुम बढ़ो, प्लावन तुम्हारा घर घराता उठे। ये स्रोतस्विनी ही कर्मनाशा, कीर्तिनाशा, घोर काल प्रवाहिनी बन जाए।
तो हमें स्वीकार है वह भी, उसी में रेत होकर फिर छनेंगे हम, जमेंगे हम, कहीं फिर पैर टेकेंगे, कहीं फिर भी खड़ा होगा नए व्यक्तित्व का आकार। माते, उसे फिर संस्कार तुम देना। इसके बाद कवि अपनी प्रिय आत्मा को समझाते हैं कि अभी मत हारो, अभी मेरी आस्था है। निकल पड़ते हैं अपने प्रिय के साथ बाजरे की छरहरी कलगी के पास। हरी बिचली घास, हरी बिचली घास, दोलती कलगी छरहरी बाजरे की। अगर मैं तुमको ललाती सांझ के नभ की अकेली तारिका अब नहीं कहता, या शरद के भोर की निहार नहाई कुएं, टटकी कली चंपे की वगैरह, तो नहीं कारण कि मेरा हृदय उथला या सूना है, या कि मेरा प्यार मैला है। बल्कि केवल यही ये उपमान मैले हो गए हैं, देवता इन प्रतीकों के कर गए हैं कूच। कभी बासन अधिक खिसने से मुलम्मा छूट जाता है, मगर क्या तुम नहीं पहचान पाओगी तुम्हारे रूप के, तुम हो निकट हो इसी जादू के। निजी किस सहज गहरे बोध से, किस प्यार से मैं कह रहा हूं अगर मैं ये कहूं, किस प्यार से मैं कह रहा हूं अगर मैं ये कहूं, बिछली घास हो तुम लहलहाती हवा में कलगी छरहरी बाजरे की। आज हम शहरातियों को पालतू मालंच पर संवरी जूही के फूल से सृष्टि के विस्तार का, ऐश्वर्य का, औदार्य का, कहीं सच्चा कहीं प्यारा एक प्रतीक बिछली घास है। कहीं सच्चा कहीं प्यारा एक प्रतीक बिछली घास है, या शरद की सांझ के सूने गगन की पीठिका पर दोलती कलगी अकेली बाजरे की। और सचमुच इन्हें जब जब देखता हूं, ये खुला वीरान संस्कृति का घना हो सिमट आता है, और मैं एकांत होता हूं समर्पित। शब्द जादू हैं मगर क्या, ये समर्पण कुछ नहीं है। वसंत के आने पर ऋतुओं के अनुक्रम में कवि उलझते हैं। पहले मधु है, शीत, शरद या वर्षा। बालू के तट से मुट्ठी भर रेत को अपनी उंगलियों से बह जाने देते हैं। बस जीवन की इसी सच्चाई से रूबरू होते हैं वर्षांत में। जिस दिन आया था वसंत, उपवन में जागी हंसी अतर्कित, हम सोच रहे थे ऋतुओं के अनुक्रम में पहली मधु है, शीत, शरद या वर्षा। जिस दिन फूटा तारा, नभ की छाती मानो हुई कंठकित, हमें यही चिंता थी तारों की किरणें किस कारण से कपती है। जिस दिन जागा भाव उलझते बैठे थे हम, जांच रहे थे भावन चिंतन कर्म प्रेरणा के संबंध परस्पर, आज हाँ इस बालू के तट पर, किसका तट जो अंतहीन फैला ही फैला दीठ जहां तक भी जाती है, बैठे हम अवसन भाव से पूछ रहे हैं, कहां गया वो ज्वार हमारा जीवन, वो हिल्लोलित सागर कैसे कहां गया। लो मुट्ठी भर रेत उठाओ, ठीक कह रहा हूं मैं, हंसी नहीं है, उसे उंगलियों में से बह जाने दो, बस यूं। इस यूं में ही है सब जिज्ञासाओं के उत्तर, फिर भी जिज्ञासा का उत्तर अंत नहीं है, जीवन का कौतूहल है अदम्य, जीवन की आशा नहीं छोड़ सकती अन्वेषण। ये जो इतना लंबा है कछार बालू का, पार कहीं इसका होना ही होगा, सागर की ही ये जूठन है, पहुंच सके हम बस इतना है,
साथ चले रह सकते हो क्या? बोलो, साथी है क्या साहस? और फिर चल पड़ते हैं डगमग नावों में बैठकर अपनी न्यारी छोटी सी ज्योति को मिलने। कितनी दूरियों से कितनी बार कितनी डगमग नावों में बैठकर मैं तुम्हारी ओर आया हूँ। ओ मेरी छोटी सी ज्योति, कभी कुहासे में तुम्हें ना देखता भी, पर कुहासे की ही छोटी सी रुपहली झलमल में पहचानता हुआ तुम्हारा ही प्रभामंडल। कितनी बार मैं धीर आश्वस्त अक्लांत, ओ मेरे अनबुझे सत्य, कितनी बार और कितनी बार कितने जगमग जहाज मुझे खींच कर ले गए हैं, कितनी दूर किन पराए देशों की बेदर्द हवाओं में, जहां नंगे अंधेरों को और भी उघाड़ता रहता है एक नंगा तीखा निर्मम प्रकाश, जिसमें कोई प्रभामंडल नहीं बनते, केवल चौंधियाते हैं तथ्य तथ्य तथ्य, सत्य नहीं अंतहीन सच्चाइयां। कितनी बार मुझे खिन्न विकल संत्रस्त, कितनी बार। हर एक सत्य से मिलने पर कवि अनुभव करते हैं कि वे सभी जगह विद्यमान हैं, पास पास और दूर दूर, दोनों के बीच सेतु की तरह। ये नहीं कि मैं भागता हूं, मैं सेतु हूं, जो है और जो होगा दोनों को मिलाता हूं। मैं हूं, मैं यहां हूं, पर सेतु हूं इसलिए दूर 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 मैं वहां हूं। ये जो मिट्टी गोड़ता है, कोदई खाता है और गेहूं खिलाता है, ये जो मिट्टी गोड़ता है, कोदई खाता है और गेहूं खिलाता है, उसकी मैं साधना हूं। ये जो मिट्टी फोड़ता है, मड़िया में रहता है और महलों को बनाता है, उसकी मैं आस्था हूं। ये जो कज्जल पुता खानों में उतरता है, पर चमाचम विमानों को आकाश में उड़ाता है, ये जो नंगे बदन दम साथ पानी में उतरता है और बाजार के लिए पानीदार मोती निकाल लाता है, ये जो कलम खिसता है, चाकरी करता है पर सरकार को चलाता है, उसकी मैं व्यथा हूं। ये जो कचरा ढोता है, ये जो झल्ली लिए फिरता है और बेधरा धूरे पर सोता है, ये जो गधे हांकता है, ये जो तंदूर झोंकता है, ये जो कीचड़ उलीचती है, ये जो मनियार सजाती है, ये जो कंधे पर चूड़ियों की पोटली लिए गली गली झांकती है, ये जो दूसरों का उतारन फींचती है, ये जो रद्दी बटोरता है, ये जो पापड़ बेलता है, बीड़ी लपेटता है, वर्क कूटता है, धोंकनी फूंकता है, कलई गलाता है, रेड़ी ठेलता है, चौक लीपता है, बासन मांझता है, ईंटें उछालता है, रुई धुनता है, गारा सानता है, खटिया बुनता है, मशक से सड़क सींचता है, रिक्शा में अपना प्रतिरूप लादे खींचता है, जो भी जहां भी पिसता है पर हारता नहीं न मरता है, पीड़ित श्रमरत मानव, अविजित दुर्जय मानव, कम कर श्रम कर शिल्पी सृष्टा, उसकी मैं कथा हूं। दूर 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 मैं वहां हूं। ये नहीं कि मैं भागता हूं, ये नहीं कि मैं भागता हूं, मैं सेतु हूं, जो है और जो होगा दोनों को मिलाता हूं, पर सेतु हूं इसलिए दूर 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 मैं वहां हूं। किंतु मैं वहां हूं तो ऐसा नहीं है कि मैं यहां नहीं हूं, किंतु मैं वहां हूं तो ऐसा नहीं है कि मैं यहां नहीं हूं, मैं दूर हूं, जो है और जो होगा उसके बीच सेतु हूं। तो ऐसा नहीं है कि जो है
उसे मैंने स्वीकार कर लिया है। मैं आस्था हूं तो मैं निरंतर उठते रहने की शक्ति हूं। मैं व्यथा हूं तो मैं मुक्ति का श्वास हूं। मैं गाथा हूं तो मैं मानव का अलिखित इतिहास हूं। मैं साधना हूं तो मैं प्रयत्न में कभी शिथिल ना होने का निश्चय हूं। मैं संघर्ष हूं जिसे विश्राम नहीं। जो है मैं उसे बदलता हूं। जो मेरा कर्म है उसमें मुझे संशय का नाम नहीं। वो मेरा अपनी सांस सा पहचाना है। लेकिन घृणा से मुझे काम नहीं, क्योंकि मैंने डर नहीं जाना है। मैं अभय हूं, मैं भक्ति हूं, मैं जय हूं। दूर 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 मैं सेतु हूं, किंतु शून्य से शून्य तक का सतरंगी सेतु नहीं। वो सेतु जो मानव से मानव का हाथ मिलने से बनता है, जो हृदय से हृदय को, श्रम की शिखा से श्रम की शिखा को, कल्पना के पंख से कल्पना के पंख को, विवेक की किरण से विवेक की किरण को, अनुभव के स्तंभ से अनुभव के स्तंभ को मिलाता है, जो मानव को एक करता है, समूह का अनुभव जिसकी मेहराबें हैं, और जनजीवन की अजस्र प्रवाहमयी नदी जिसके नीचे से बहती है, मूर्ति बल खाती, नए मार्ग फोड़ती, नए करारें तोड़ती, चिर परिवर्तनशीला सागर की ओर जाती जाती जाती। मैं वहां हूं, दूर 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 मैं वहां हूं। कवि बैठना चाह रहे हैं हरी घास पर, जहां अभी कोई चौकीदार भी नहीं है। उस घास के विस्तार पर बैठकर कई कई यादों में एक बार फिर खोना चाहते हैं। उस घास पर अधिक विश्राम भी नहीं चाहते। वो लोगों की नजर में प्रेमी नहीं दिखना चाह रहे। अपनी भावनाओं को सिर्फ प्रकृति तक ही सीमित रखना चाहते हैं। हरी घास पर क्षण भर बैठना चाहते हैं। आओ बैठे इसी ढाल की हरी घास पर। माली चौकीदारों का ये समय नहीं है, और घास तो अधुनातन मानव मन की भावना की तरह सदा बिछी है। हरी न्योति कोई आकर रोंदे। आओ बैठो तनिक और सटकर, कि हमारे बीच स्नेह भर का व्यवधान रहे बस। नहीं दरारें सभ्य शिष्ट जीवन की, चाहे बोलो चाहे धीरे धीरे बोलो, स्वगत गुनगुनाओ चाहे चुप रह जाओ। हो प्रकृष्ठ तनो मत कटी छटी उस बार सरीखी, नमो खुल खिलो सहज मिलो अंतः स्मित अंतः संयत हरी घास से। क्षण भर भुला सके हम नगरी की बेचैन बुदकते गुडमुड अकुलाहट, और ना माने उसे पलायन। क्षण भर भुला सके हम नगरी की बेचैन बुदकते गुडमुड अकुलाहट, और न माने उसे पलायन। क्षण भर देख सके आकाश धरा दूरवा मेघाली, पौधे लतार दोलती फूल झरे पत्ते तितली भुनगे, फुनगी पर पूछ उठाकर इतराती छोटी सी चिड़िया, और न सहसा चोर कह उठे मन में प्रकृतिवाद है स्खलन, क्योंकि युग जनवादी है। मैंने कहा सखी मेरी तुम भले मान लो मुझे अकिंचन, पर क्या मेरी आत्मा भी नगण्य है? देकर देते देते चूक जाने पर वही प्रेरणा देती है। मैं दे सकने को और नया कुछ रचूं, फिर रचूं, अभी ना हारो अच्छी आत्मा, अभी ना हारो। मैं हूँ
तुम हो और अभी मेरी आस्था है, और अभी मेरी आस्था है।